हेलो दोस्तों, मैं लाया एक इलेक्ट्रॉनिक्स स्क्रू ड्राइवर जो मैंने एक डी टूल से परचेस किया है। देख लीजिए आप लोग, जिसकी क्वालिटी कितनी बेटर है। मैंने इसे आज ही परचेस किया है। आप लोग देखकर कमेंट करके बताइए कि इसकी क्वालिटी। देख लीजिए, मैं मोबाइल ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद जिसमें 150 बटन काम नहीं कर रही है।